Electricity is the topic that we have already started in both the classes. I hope the screen, the blackboard is visible to all. Do let me know by raising your hand while I am writing on the board if at all the board is not clear to you. Okay. Okay, so class we had started with electricity, and in electricity we initially defined charge. Two types of charge we had mentioned, positive, negative. We had mentioned that the SI unit of charge is coulomb, and the symbol or the abbreviated form that we use is capital C. Okay. Also, the symbol for charge is Q. Small Q लेते हैं charge के लिए symbol. अगर total charge निकाल रहे हैं तो हम capital Q लिख देते हैं उसको, और capital Q को Q is equal to NE से represent करते हैं. I hope the board is visible to all. What is written on the board is visible. If at all there is any issue, please raise your hand and let me know. Okay. So Q is equal to NE. इसके ऊपर based हमने एक numerical किया था कि 1 coulomb charge में कितने electrons होते हैं. तो हमने calculate किया था कि 1 coulomb charge में 6.25 into 10 raised to the power 18 electrons होते हैं. Okay. This numerical we had done in both the classes, both the sections. I want to say. Also, after discussion of charge up till here, Q is equal to NE, हमने define किया था current I, which is charge flowing through a cross section per unit time. I is Q by T. And Vanshika, you have a doubt or the board is not visible to you? Vanshika? Ma'am, board is blurred. Okay. Anyone else, if you are having a doubt, please let me know if the board is not visible. Agar baakiyon ko board visible hai, to I'll proceed. Something, some internet issue might be there at Vanshika's end. Ritvik, board is clear? Ritvik, are you there? Yes, ma'am. Board is clear. Are you able to see the font that is written on the board? Yes, ma'am, it's legible. Okay. Okay. So, proceeding. I is Q by T. This we had discussed in both the classes, both the sections. Current is defined as charge flowing per unit time. Or is numerical, iske upar based humne numericals bhi kiye the. Teen variables hain formula mein, I, Q and T. Any two will be given to you and you are calculating the third. Okay. And करंट का हमने एसआई यूनिट डिफाइन किया था एम्पियर. ओके, सिंबल कैपिटल ए, करंट का सिंबल कैपिटल आई, और 1 एम्पियर हमने डिफाइन किया था इस फॉर्मूला से. व्हेन 1 कूलम्ब ऑफ चार्ज फ्लोस थ्रू अ क्रॉस सेक्शन इन 1 सेकंड, वी से द करंट इज 1 एम्पियर. ओके, आई हैड आल्सो मेंशनड इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट 1 मार्कर. सो दिस इज डेफिनेशन ऑफ करंट. आई होप ऑल ऑफ यू हैव रिटन इट आल्सो बिकॉज़ आई हैव कवर्ड दिस इन बोथ द क्लासेस. Current flowing is amount of charge flowing through a unit cross section per second. We did numericals on this, and I had also mentioned ki do aur units hain current ke jo hum use karte hain, milli ampere which is 10 raised to the power minus 3 ampere, and 1 micro ampere which is 10 raised to the power minus 6 ampere. Ye chote units hain current ke, smaller units. Hum inme bhi kai bar numerical karte hain, lab mein calculations karte hain, so you have to be familiar with these units as well. Okay, so based on this, the numericals that we did also should be there with you in your notebooks. We had covered a few numericals in the previous classes. After this, I am first covering both the topics which are commonly done in both the classes. We had also done electric potential and potential difference. Humne electric potential ko kaise define kiya tha? It is सपोज अ कैपिटल क्यू पॉजिटिव चार्ज इज देयर इन स्पेस, तो उसके आसपास एक रीजन होगा जहां पे वो अपना अट्रैक्शन या रिपल्शन या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स दिखाएगा विद इन दैट रीजन. और अगर इस रीजन में कोई और चार्ज प्लस क्यू है, सपोज पॉजिटिव चार्ज ही है, इन्फिनिटी से लाया जाएगा, सो सम वर्क हैज टू बी डन ऑन दैट चार्ज. अपने आप तो आएगा नहीं क्योंकि लाइक चार्जेस विल रिपेल ईच अदर. तो अगर हमें इन्फिनिटी से एक सेम चार्ज, सेम टाइप का चार्ज, सेम नेचर का, सेम साइन वाला चार्ज, पॉजिटिव चार्ज ही लेके आ रहे हैं अगर हम, सो सम एक्सटर्नल वर्क हैज टू बी डन. अपने आप अट्रैक्शन नहीं होगा, एक्चुअल में तो रिपल्शन होगा. सो
the potential, electric potential is defined as कितना work done करना पड़ता है unit charge के ऊपर जब उसको infinity से एक point पे ला रहे हैं हम, वो उस point पे electric potential कहलाता है. Potential का symbol capital V है और उसका unit भी capital V है. Okay, so don't get confused. V here is representing potential. Formula में ये potential का symbol है. V is W by Q, work upon charge. और SI unit क्या है electric potential का? Volt. SI unit is वोल्ट. जो बैटरी में हम बोलते हैं कि 5 वोल्ट की बैटरी है या 10 वोल्ट की बैटरी है, वो इसकी बात कर रहे होते हैं हम. ओके, एक और टर्म हमने इसी के साथ डिफाइन करी थी, दैट इज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस. इलेक्ट्रिक पोटेंशियल तो हो गया कि इन्फिनिटी से हम चार्ज को लेके आ रहे हैं एक और चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड के विदिन. इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस में सिर्फ ये एक एडिशनल बात आपको याद रखनी है, अब हम चार्ज इन्फिनिटी से नहीं लाएंगे जैसे हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की डेफिनेशन में ला रहे थे. हम चार्ज एक नोन पॉइंट से एक और नोन पॉइंट पे ले जा रहे हैं. सपोज एक नोन पॉइंट है ए, दूसरा नोन पॉइंट है बी, इन्फिनिटी नहीं है. दीज आर टू नोन पॉइंट्स विद इन अ सर्किट. जब एक पॉइंट से चार्ज दूसरे पॉइंट पे जाता है किसी वायर में, तो हम तब जो वर्क डन किया जाता है पर यूनिट चार्ज उसको कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस. फॉर्मूला वही रहेगा, यूनिट भी वही रहेगा, सिर्फ समझाने का मतलब बदल गया. इन्फिनिटी से चार्ज को ए पे लाना एक इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट ए है, इन्फिनिटी से चार्ज को बी पे लाना इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट बी है. चार्ज को ए से बी पे ले जाना इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन ए एंड बी. ओके, यही टर्म हम जब बैटरीज के लिए यूज करते हैं, जैसे हम कह रहे हैं कि 9 वोल्ट की बैटरी है, सो व्हाट डज दैट मीन कि पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल के बीच में जब चार्ज मूव करता है तो एक कूलम्ब ऑफ चार्ज को मूव कराने में 9 जूल वर्क करना पड़ता है. दिस इज व्हाट इट मींस. जो भी बैटरी वोल्टेज दी होती है, सपोज 1.5 वोल्ट है जो नॉर्मल ड्राई सेल हम घर में यूज करते हैं, उसका मतलब क्या है कि 1.5 जूल वर्क डन करती है बैटरी जब 1 कूलम चार्ज नेगेटिव टर्मिनल टू पॉजिटिव टर्मिनल ट्रांसफर होता है. ओके, आई होप यू ऑल आर अवेयर बैटरी में चार्जेस नेगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल में जाते हैं क्योंकि जो चार्ज फ्लो करता है सर्किट में वो सिर्फ नेगेटिव चार्ज होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स. और बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल का मतलब क्या है कि यहाँ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हैं. बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल का मतलब क्या है, यहाँ इलेक्ट्रॉन्स कम है. तो जब हम वायर से बैटरी को कनेक्ट करते हैं तो ये बैलेंस होना शुरू हो जाते हैं. ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है ये डिफरेंस बैलेंस आउट होना शुरू हो जाता है, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव टर्मिनल से उठकर पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जाना शुरू कर देते हैं, सो एज टू बैलेंस द नंबर. ओके, और ये करने में एक जूल एक कूलम चार्ज को कितना काम करना पड़ता है उसको कहते हैं हम पोटेंशियल डिफरेंस. ओके, क्लास आई वुड लाइक टू मार्क योर अटेंडेंस वंस बिफोर आई प्रोसीड विद द क्लास. यहाँ तक हम पिछली क्लास में कर चुके हैं, हमने इसके ऊपर न्यूमेरिकल नहीं किए हैं. शायद 10th में लास्ट क्लास हुई थी, अभी कल ही हुई है, जो वहाँ पे हमने न्यूमेरिकल्स नहीं किए थे बेस्ड ऑन इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस. Ayati, आर यू देयर? यस मैम. दिस इज वेयर वी लेफ्ट यस्टरडे ना, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस की डेफिनेशन पे. ठीक है, हाँ, ओके, थैंक यू. ओके क्लास, 10th है, फर्स्ट टाइम कॉलिंग आउट योर नेम्स. आपने हैंड रेज करके अपनी अटेंडेंस मार्क करनी है. ओके, एंड इफ एट ऑल दिस मीटिंग गेट्स ओवर आफ्टर 40 मिनट्स ऑल ऑफ यू विल रीजॉइन, सेम आईडी पासवर्ड. आई होप आई एम क्लियर. इफ दिस मीटिंग गेट्स ओवर इन बिटवीन यू विल बी रीजॉइनिंग, सेम आईडी पासवर्ड. आहना, रेज योर हैंड टू हेल्प मी मार्क योर अटेंडेंस. आहना इज देयर? आरव, 10th ए की बात हो रही है पहले. आरव इज देयर? आदित्य भूषण, ओके. आदित्य सिंह, आना इज देयर? आदित्य सिंह इज देयर? यस. आद्या, आद्या इज देयर? अकृता, अक्षत, अकृता इज देयर? अक्षत, अग्रिमा, अनन्या, अग्रिमा इज देयर? अनन्या, Ayati, Ayati is there? Ayush, Dipandita, Devant, Devant is there? Ayush is there? Dipandita is there? Okay. Disha, Diyanur, Garv, Disha is there? Garv is there? Diyanur?
Okay, Gunleen, Jasnam, Khushi. Gunleen is there. Jasnam is there. Khushi? Khushi is there. Mayank, Naisa, Pranav. Mayank is there. Naisa. Pranav is there. Naisa is not there. Priyal, Riddhi, Ritvik. Riddhi is there. Ritvik is there. Priyal is there. Naisa is also there. Okay. Sachit, Saksham, Samyak. Sachit, Saksham is there. Samyak, Sanidhya. Sanya. Sanidhya is there. Sanya, Simran, Samriddhi. Sanya hai. Simran is there. Samriddhi is there. Somit, Tanishka. Somit, Tanishka. Tatsam, Tushar, Tushita. Tushar is there. Tushar, you are not there in the last class and you haven't posted the reason as well. Please do it today. Okay. 10D now. Attend to your name call. Avni. Avni, Bhavya, Chetan. Avni is there. Bhavya. Bhavya is there. Chetan is there. Daksh, Divanshi, Garv. Garv is there. Daksh, Divanshi. Harsh, Harshit. Harsh, Dono Harshit. Okay, Dono hai. Hitecha, Inayat, Ishika. Hitecha is there. Inayat is there. Ishika, Jatin. Jatin, Kostub, Laksh, Kostub is there. Ishika is also there. Okay, Jatin is not there. Laksh, Jatin hai. Laksh, Navya, Prachi, Laksh hai. Navya, Prachi, branch. Navya, Prachi, branch. Pratham. Okay. Pratham. Priyanshu, Sanch, Samriddhi. Priyanshu, Sanch, Samriddhi. Taraksh, Vandit, Vanshika. Taraksh, Vandit hai. Vanshika was also there. Vanshika, Kangi. Vanshika, Ashi, Soham. Soham hai, Ashi hai. Vanshika kahan hai? Tendi, Vanshika. Tendi Vanshika कहाँ गई board not visible कह रही थी अभी तो okay so absentees for today are Devanshi Daksh Tendi and from 10th A only Akshat and Dianur Akshat and Dianur from 10th A and Devanshi and Taraksh Sorry, Daksh. Devanshi and Daksh from 10D. All right. And Vanshika, I don't know, has gone offline. I don't know how come she was there. Chalo, anyways, coming back to the topic. Humne electric potential difference kiya, define. Aur iske upar humne numericals kiye hain ek section mein, dusre mein nahi kiye hain. Toh hum न्यूमेरिकल्स एक बार कर लेते हैं सो दैट बोथ दी सेक्शंस नाउ मूव पैरेलल साइड बाय साइड ठीक है आई विल बी चेंजिंग द वैल्यूज तो ये न्यूमेरिकल जो है ये सबको करने हैं 10th ए में बेशक ये टॉपिक नहीं हुआ है और डी में हो रखा है बट अब जो हम न्यूमेरिकल कर रहे हैं ऑल ऑफ यू आर गोइंग टू राइट दोज न्यूमेरिकल बिकॉज द वैल्यूज आई विल बी चेंजिंग सो यू हैव टू फाइंड हाउ मच वर्क साथ साथ लिखते रहेंगे क्वेश्चन हाउ मच वर्क is done in moving 5 coulomb charge between two points having potential difference
11 वोल्ट. ओके, सो क्वेश्चन में बड़ी क्लियरली लिखा है हाउ मच वर्क इज डन. तो आपको वर्क डन कैलकुलेट करना है इन मूविंग अ 5 कूलम चार्ज. चार्ज गिवन है, पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू पॉइंट्स वो गिवन है. तो सिंपल है, फॉर्मूला लगाना है, V इज इक्वल टू W बाई क्यू. पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला लगाया, V गिवन है 11, W ढूंढना है, चार्ज गिवन है 5. सिंपल क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, व्हाट डू वी गेट? वी गेट वर्क डन इज 55 जूल्स. डोंट फॉरगेट द SI यूनिट टू बी मेंशनड. ओके, सिमिलरली आई होप ऑल ऑफ यू आर राइटिंग साइड बाय साइड. How much charge is transferred by a battery of 6 volt if work done by it is 20 joules? How much charge is transferred by a battery of 6 volt if work done by it is 20 joules? So again, how much charge? मतलब क्या? Q calculate करना है इस formula में. Is transferred by a battery of 6 volt. V given है. और W work done is given as 20 joules. तो simple substitution है again formula में. V is W by Q. जो given values हैं वो लिख देंगे आप. 6 is W जो कि ढूंढना है. Sorry. W is 20 joules and Q that we have to calculate is as it is. So Q would be 20 by 6. Okay, I hope you are able to follow the steps. So Q is 20 by 6 coulomb, SI unit of charge. So 20 by 6 coulomb ko simplify karenge, you will not leave the answer in fractions. Decimal mein 20 by 6 kitna ho jayega? 10 by 3. So that means 3.33 कूलम. ओके, 3.33 कूलम. सो इस फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड दो टाइप के क्वेश्चन ही आ सकते हैं. या तो इस फॉर्मेट का है कि आपको इन तीन में से कोई दो वैल्यूज आर नॉट गिवन. ओके, कोई दो वैल्यूज आर गिवन एंड वन इज टू बी कैलकुलेटेड. ठीक है, या फिर आपको 1 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस डिफाइन करने को आता है. दैट इज अ वेरी कॉमन 1 मार्कर. मैं बार बार रिपीट करती हूँ कि इस चैप्टर में से 1 यूनिट को डिफाइन करना बहुत कॉमनली पूछा जाता है. डिफाइन 1 एम्पियर, डिफाइन 1 जूल, डिफाइन 1 वोल्ट, डिफाइन 1 ओम. अभी हम आगे करेंगे, ओम इज द यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस. ओके, सो वो एक चीज आपको आनी चाहिए. बोथ दीज क्वेश्चंस शुड गो इन योर नोटबुक. So we are going to define 1 volt potential difference. That is how it is asked in the exam also. Define 1 volt. सिर्फ ऐसे लिखा होता है कई बार. Define 1 volt. Okay. तो by default आपने मान के चलना है कि potential difference की ही बात हो रही है. Define 1 volt. तो आपने पहले formula लिखना है potential difference का. सारी चीजों को 1 डाल देना है. Okay. 1 वोल्ट इज 1 जूल अपॉन 1 कूलम. अब यहां से आप अपने आप स्टेटमेंट बना लो. 1 वोल्ट इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू पॉइंट्स इफ कितना वर्क डन करना पड़ेगा? 1 जूल. कितने चार्ज को मूव करने के लिए? 1 कूलम. ओके, सो यू हैव टू फ्रेम द स्टेटमेंट बेस्ड ऑन दिस इक्वेशन. व्हेन 1 जूल ऑफ वर्क इज डन, व्हेन 1 जूल ऑफ वर्क इज डन टू मूव 1 कूलम चार्ज कहां पे? बिटवीन द टू पॉइंट्स. कौन से टू पॉइंट जिनके बीच में आप पोटेंशियल डिफरेंस बता रहे हो कि 1 वोल्ट? Some of you were raising your hand. Any doubt? Okay.
When one joule of work is done to move one coulomb charge between the two points, the potential difference between the points, the potential difference between the points is 1 volt. That is how we define. When one joule of work is done to move one coulomb charge between the two points, the potential difference is said to be 1 volt between the two points. तो ये एक बड़ा commonly one marker पूछा जाता है paper में. तो ये आपको ये definition बतानी आनी चाहिए. Okay, now moving further, we have defined what is potential difference and we have also calculated potential using the formula V is W by Q. एक चीज आपने और mention करनी है कि इसको measure कैसे करते हैं. तो लिखेंगे आप potential difference is measured using voltmeter. जैसे करंट को मेजर करते हैं यूजिंग एम मीटर, पोटेंशियल डिफरेंस इज मेजर्ड यूजिंग वोल्टमीटर व्हिच इज ऑलवेज कनेक्टेड इन पैरेलल. अभी सीरीज पैरेलल जो टर्म्स हैं थोड़ी बहुत आइडिया हो सकता है आपको हो, बाकी एज द चैप्टर प्रोसीड्स वी विल बी कवरिंग दीज टॉपिक्स. पोटेंशियल डिफरेंस इज मेजर्ड यूजिंग वोल्टमीटर व्हिच इज ऑलवेज कनेक्टेड इन पैरेलल इन अ सर्किट. जो एम मीटर है वो हमेशा सीरीज में लगता है और जो वोल्टमीटर है वो हमेशा पैरेलल में लगता है. इसका रीजन भी हम जैसे जैसे आगे चैप्टर बढ़ेगा आपको पता लग जाएगा. पोटेंशियल डिफरेंस इज मेजर्ड यूजिंग वोल्टमीटर एंड इट इज ऑलवेज कनेक्टेड इन पैरेलल इन अ सर्किट. ओके, ऑल दिस बोर्ड वर्क विल गो इन योर नोटबुक. आई कीप रिपीटिंग दिस थिंग. If at any point of time, अभी तक अगर किसी चीज में doubt है, please let me know. Raise your hand and let me know if there is any doubt. If not, then I'll proceed. Okay. ठीक है. So, moving on to the next topic. That is electric circuit. Electric circuit का definition तो आपने अपनी junior classes में किया ही हुआ. It is the path for the current to flow, या path of free electrons to flow. ठीक है, बट जब हम सर्किट, अब हम सर्किट डायग्राम्स बनाएंगे. आपने जो सिक्स सेवन्थ में भी बनाए हैं, हमने बड़े लिमिटेड सिंबल्स किए थे तब. हम थोड़े से सिंबल्स को और आगे इम्प्रोवाइज कर रहे हैं बिकॉज वी आर गोइंग टू यूज मोर नंबर ऑफ डिवाइसेज इन अ सर्किट नाउ. तो सिंबल्स भी बढ़ जाएंगे तो उनके आपको फेमिलियर होने चाहिए उनके डायग्राम से, सो दैट जब हम सर्किट बनाए आपको पता हो कि वॉट आर वी रिप्रेजेंटिंग. ओके, सो सर्किट डायग्राम इज what we are going to define as the a diagrammatic representation of the path of for the flow of electrons. To wahan pe hum circuit component aur circuit symbol wo ek bar recall kar lete hain ki kya symbol hai kis component ke, taki jab hum draw kare circuit mein to hame problem na ho. theek hai, to basic se start karenge. ye to hame pata hi hai, junior classes mein kiya hua hai. cell hai. ओके, आई होप यू रिमेम्बर. ये लॉन्गर लाइन सेगमेंट इज पॉजिटिव टर्मिनल, शॉर्टर लाइन सेगमेंट इज द नेगेटिव टर्मिनल. ठीक है, देन कम्स द बैटरी. इसी टाइप के सेल्स का सीरीज कॉम्बिनेशन है तो ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं हम. ओके, देन कम्स द प्लग और स्विच, की भी कह सकते हैं इसको, ऐसा दिखाया हुआ होता है. अगर ओपन की है या ओपन सर्किट है तो यूं होगा. ओके, और अगर क्लोज्ड है तो ऐसे बीच में वो नॉब दिखाई होगी. ठीक है, देन अ वायर जॉइंट. अगर दो वायर्स एक जगह पे जंक्शन बना रही हैं तो हम वायर जॉइंट यूं दिखाते हैं, वायर्स क्रॉस कर रही हैं और यहाँ पे एक डॉट लगाते हैं दिखाने के लिए कि यहाँ ये कनेक्टेड है. ओके, अगर वायर्स आर क्रॉसिंग विदाउट जॉइनिंग वायर, wires crossing without joint, तो हम उसको कैसे represent करते हैं? ऐसे एक wire जा रही है और उसके ऊपर से दूसरी wire को यूं दिखा देते हैं, ऐसे curvature सा. Is this visible to all? Okay, ऐसे हम ये कर्वेचर दिखा देते हैं कि ये वायर्स एक के ऐसे ही जा रही है, बस यूं पड़ी हुई है वायर्स. ये जैसे ये एक वायर है, इसके ऊपर से बस दूसरी वायर यूं क्रॉस कर रही है, जॉइंट नहीं है. ठीक है,
So that is wires crossing without joint. Okay. I hope you have drawn till here. Electric bulb का symbol है फिर वो तो आपने किया ही हुआ है. Okay. Class, if this meeting gets over, only 10 minutes are left. You will be rejoining all of you. Same ID password. Okay. And don't take very long to rejoin. Okay. So cell battery और ये key वगैरह तो हमें already पता थे. Wire joint एक थोड़ा सा न्यू इंट्रोडक्शन था इसमें. ओके देन कम्स अ रेजिस्टर. रेजिस्टर को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं. होता क्या है इसका मतलब वो भी करेंगे अगले टॉपिक में. दिस इज रिप्रेजेंटिंग अ रेजिस्टर. ओके वेरिएबल रेजिस्टर, ये तो फिक्स्ड वैल्यू हो गई. वेरिएबल रेजिस्टर कैसे दिखाते हैं उसको रियोस्टैट भी कहते हैं. वेरिएबल रेजिस्टर और रियोस्टैट वो ऐसा दिखेगा. ओके इफ वी वुड हैड बीन इन स्कूल हम लैब में जाके ये सब कंपोनेंट्स एक्चुअली देख पाते बट अभी के लिए वी हैव दैट लिमिटेशन. सो आई विल बी आई हैव पोस्टेड द ओम्स लॉ वीडियो इन 10th गूगल क्लासरूम 10D गूगल क्लासरूम सॉरी. आई विल बी डूइंग इट इन 10th एज वेल. तो आपको आइडिया लग जाएगा कि हाउ डू दीज कॉम्पोनेंट्स लुक लाइक इन रियलिटी. ठीक है सो दैट इज अ लिमिटेशन फॉर नाउ. ड्यूरिंग दिस टाइम वी आर अनेबल टू गो टू द लैब बट इन कॉम्पोनेंट्स का यूज कैसे करते हैं सर्किट में कैसे कनेक्ट करते हैं हाउ डू दे लुक लाइक आई विल बी पोस्टिंग अ वीडियो इन 10D गूगल क्लासरूम एज वेल. 10th ए सॉरी डी आई हैव ऑलरेडी डन. सो दिस इज अ वेरिएबल रजिस्टर ऐसे होता है या फिर ऐसे भी बनाया जा सकता है इसको वेरिएबल रजिस्टर को. दिस एरो इज शोइंग की वैल्यू वेरी कर रही है. ठीक है देन इज एमीटर एंड वोल्टमीटर जिनका अभी हमने मेंशन किया था कि एमीटर वोल्टमीटर यूज होते हैं फॉर मेजरिंग करंट एंड पोटेंशियल डिफरेंस रिस्पेक्टिवली. तो एमीटर एमीटर का सिंबल ऐसा है सर्कल में ए लिखा हुआ है. इनके पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल्स फिक्स्ड होते हैं. रेजिस्टेंस का कुछ पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता. एंड देन वोल्टमीटर टू मेजर पोटेंशियल डिफरेंस. ओके इसमें वी लिखा होता है. एक और डिवाइस है जिसको हम अलग से डिफाइन नहीं कर रहे हैं बट उसका मेंशन करना जरूरी है. दैट इज अ गैल्वेनोमीटर. गैल्वेनोमीटर इज अ डिवाइस वेरी सेंसिटिव डिवाइस विच डिटेक्ट्स वेरी स्मॉल अमाउंट्स ऑफ करंट इन अ सर्किट. तो उसमें ऐसे लिखा हुआ होता है जी सर्कल में या फिर ऐसे सर्कल में बस एक एरो बना हुआ होता है. ओके आई होप दिस इज क्लियर. ये दिख रहा है सबको ऐसे सर्कल में एरो बना होता है. आई विल रीड्रॉ यहाँ पे बिल्कुल कॉर्नर ऑफ द ब्लैक बोर्ड आ गया तो वो एज आ गया इनफैक्ट तो वो ऐसा दिखेगा यूं एरो बना होगा. ये सिंबल है उसका. ठीक है ओके क्लास आई एम अगेन रिपीटिंग 6 मिनट्स आर लेफ्ट इन दिस मीटिंग. यू विल बी रिजॉइनिंग वंस दिस मीटिंग गेट्स ओवर. सेम आईडी पासवर्ड. दियानूर आर यू देयर? दियानूर यू जस्ट जॉइंड द मीटिंग आर यू देयर? प्लीज रेज योर हैंड इफ यू आर देयर. दियानूर Why have you entered so late in the meeting? Unmute your mic. Why have you entered so late? Class, this look, this is something which is for your benefit only. If you don't come on time, you won't be able to comprehend what I am doing here. फिजिक्स एक ऐसी चीज है जो आप इतनी आसानी से ऐसे ही बैठे बैठे सिर्फ बुक्स में पढ़ोगे तो आई डाउट आपको आराम से समझ आ जाएगी. ओके सो और ये थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट है. यू हैव टू बी इन द क्लास ऑन टाइम. इट इज वेरी सरप्राइजिंग. हाउ कैन यू टेक थिंग्स लाइटली? यू प्लीज मैसेज मी ऑन पर्सनल इन व्हाट्सएप व्हाट वॉज द रीजन फॉर यूर कमिंग लेट टू द क्लास. आई एम नॉट मार्किंग योर अटेंडेंस फॉर नाउ. ओके सो ये हैं सारे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स सर्किट कंपोनेंट्स जो हम यूज करेंगे फॉर ड्राइंग द
circuit diagrams. After this, a very important part of the chapter, the core of the chapter, I should say, is a law which relates the potential difference across a wire to the current flowing through the wire. And it is known as the Ohm's law, that has been named after the physicist who gave the law, the Ohm's law. Okay. He wanted to find out, ki, is there any relation between the current flowing in a circuit and the potential difference across its ends. So what was done was, एक वायर ली, वायर को हम ऐसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, और एक ये वेरिएबल रेजिस्टर है, एक बैटरी लगा दी, सर्किट में करंट कितना फ्लो कर रहा है वो मेजर करने के लिए एमीटर लगा दिया, और इस वायर के अक्रॉस वोल्टेज कितनी आ रही है बैटरी की, उसको मेजर करने के लिए पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया, ये वोल्ट मीटर लगा दिया. ओके, सो व्हाट ही ऑब्जर्व्ड वाज कि जैसे जैसे हम बैटरी वोल्टेज बदलते हैं, ओके, अभी के लिए अगर आपको ये सर्किट नहीं समझ आ रहा, फॉरगेट इट. व्हाट ही ऑब्जर्व्ड वाज, जैसे जैसे हम किसी सर्किट में जो बैटरी वोल्टेज है उसको चेंज करते हैं, करंट भी चेंज होता है, और ये दोनों चीजें आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है. व्हाट ही कंक्लूडेड एज द स्टेटमेंट वॉज दैट करंट फ्लोइंग, यू हैव टू राइट दिस स्टेटमेंट, करंट फ्लोइंग थ्रू a metallic conductor, current flowing through a metallic conductor is directly proportional to current flowing through a metallic conductor is directly proportional to the potential difference across its ends. Jitna potential difference change hoga utna hi current change hoga. The potential difference across its ends provided temperature class. 2 minutes are left in the meeting. You all have to rejoin same ID password once the meeting gets over. Across its ends provided temperature and other physical conditions remain the same. This is the statement of the Ohm's law. Okay, current flowing through a metallic conductor is directly proportional to the potential difference across its ends provided temperature and other physical conditions remain same. ये temperature का हमने क्यों यहाँ पे specification डाला है वो भी आपको जैसे जैसे हम आगे जाएंगे chapter में you will get to know. Mathematical form of this law is also very important. सारा numerical ही electricity का Ohm's law के ऊपर based होता है. Okay? It says current flowing is directly proportional to the potential difference. मतलब I is directly proportional to V, ओके? जब हम मैथमेटिकली इसको लिखते हैं, आई प्रोपोर्शनल टू वी है, जैसे जैसे आई बदलेगा पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस दी वायर बदलेगा, या उल्टा बोल दो, जैसे जैसे आप बैटरी वोल्टेज बदलोगे वैसे वैसे करंट बदलेगा, दैट इज वन इन द सेम थिंग. हम ये सेकेंड वाला नोटेशन यूज करते हैं ज्यादातर इसको, क्योंकि रिप्रेजेंट करना कंपेरेटिवली ईजी है. ओके, सो वी इज प्रोपोर्शनल टू आई. इसी प्रोपोर्शनैलिटी को जब हम रिमूव करते हैं तो एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आएगा, एंड व्हाट डू वी कॉल दैट कांस्टेंट एज, आर रेजिस्टेंस. लेस देन अ मिनट इज लेफ्ट, रीजॉइन द मीटिंग वंस इट गेट्स ओवर, ऑल ऑफ यू सेम आईडी पासवर्ड. सक्षम, यू हैव अ डाउट? सक्षम, Saksham, you had raised your hand. Okay, all of you, you will have to rejoin once it gets over. Okay. So V is proportional to I. जब proportionality constant, जब proportionality sign हटेगा, constant आएगा. That is, we are writing it as R. V is equal to I R. This is the
mathematical form of Ohm's law, very important.